हेलो दोस्तों, जब आप रात को सोते होंगे और आपको अगले दिन जल्दी उठना होता है तब आप अलार्म लगा के सोते होंगे। लेकिन क्या आपको पता है, जब सुबह अलार्म बजता है तब 90% लोग अपना अलार्म बंद करके सो जाते हैं। लेकिन आपको पता है, अलार्म बजते ही उठना हो तो आप रात को सोते समय अपने अलार्म की टोन वही लगाएं जो आपके मोबाइल की रिंगटोन हो। इससे वो आपको उठने में आसानी होगी और उठने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे, क्योंकि आपको ऐसा लगेगा कि किसी का कॉल आया है और आपकी नींद खुल जाएगी। इससे आपकी नींद खुलने से आप वापस सो नहीं पाओगे। है ना अमेजिंग फैक्ट। ऐसे ही फैक्ट जानने के लिए हमारा चैनल एनर्जी मोटिवेशन सब्सक्राइब करें।